कैरेबियन रेन फॉरेस्ट। यह जंगल 30,000 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और इसे दुनिया का 7वां सबसे खतरनाक और डरावना जंगल माना जाता है। इसकी वजह है यहाँ पाए जाने वाले सैकड़ों अजीबोगरीब जीव। अगर कोई इस जंगल में चला जाए तो उसका जिंदा लौटना बेहद मुश्किल हो जाता है, क्योंकि यहाँ रहने वाले जहरीले जीव पलक झपकते ही आपकी जान ले सकते हैं। वैसे क्या आप इस जंगल में जाने की हिम्मत करेंगे? जो दोस्त इस वीडियो को पाकिस्तान से देख रहे हैं वे लाइक करें और जो भारत से देख रहे हैं वे कमेंट करें। ऐसी ही दिलचस्प वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।